जदि आपण घरे फ्रिज अच्छी ताहले आपण गुरुत्वपूर्ण सूचना कारण फ्रिज रे यही सब जिनस रखिले यही सब भूल जदि करूचंती ताहले आपणकर बिल अधिक आसीबो। तेणु कौन भूल करेनि कौन रखिबेनि चलतु जानिबा ता पूर्व चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर ऑल बेल आइकन को दबाई दियंतु लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाई। तो देखंतु जदि फ्रिज रे गरम खाद्य सीधा फ्रिज भीतर रखुचंती ताहले कौन हम ना इलेक्ट्रिक बिल पड़ो मैंने गरम खाइबा गरम अच्छी पूरी देले पटकिनी ताहले बिल गरम खाद्य को टिके ठंडा करिक तापर रखंतु। पूरा जदि गरम खाद्य रखदेवे ताहले कंप्रेसर अधिक प्रेशर पड़ो कंप्रेसर को अधिक काम करने पड़ो जहाँफल आपणकर फ्रिज बिल टी आसो अधिका करेन्ट बिल। तापर हूँ फ्रिज रे अधिक भरीदबा फ्रिज भीतर अधिक सामग्री रखिले मध्य आपणकर कूलिंग हुएनी मोटर बार बार चले जहाँफल बिल अधिक उठिबो। तापर हूँ बारंबार फ्रिज खोलिबा बहुत सारा लोग बार बार फ्रिज खोलिबा छुआ पिला बार बार फ्रिज खोलिबे से बार बार फ्रिज खोलिले ठंडाटा कौन कम हुए से बार माने कंप्रेसर उपर प्रेशर पड़ो मोटर उपर प्रेशर पड़ो यही क्षेत्र में विद्युत बिल अधिक आसी थाए। तापर हूँ फ्रिज रे गरम पानी बोतल जदि रखुचंती ताहले मध्य आपणकर फ्रिज उपर अधिक प्रेशर पड़ी बिल उठी थाए। आइस अधिक जमेबा फ्रिजर रे जदि आइस अधिक जमी गले कूलिंग कमी जाए तेणु पावर कंजप्शन बढ़ी जाए तेणु आइस जब अधिक जमी जाऊँगी फ्रिजर आपण मैंने जो स्विच थी मारिक ये करूँ। फ्रिज पछपटे धूली जमीबा फ्रिज पछपट मेन जो तार तार जाली थाए ताको छुईले करेन्ट मारियो छुईबेनी देखो पछपट को आपण सब क्लीन रखिए सफा रखिए जेपरिक जाम न हुए धूली न जमू कि ताहा धूली अधिक जमिले से जगह हिट हुए हिट हेले फ्रिज भलसे ठंडा हेनी ठीक अच्छे तेणु से जगह सब सफा करेंगे फ्रिज पछपट ठीक अच्छे यही सब जिन यदि आप ठीक करें करेन्ट बिल कम आसो ना करेन्ट बिल अधिक आसो। आ बहुत सारे लोग एमती करती फ्रिज को ऑन करती किस समय पुणी बंद कर दिखती ऑन करते पुणी बंद कर भावती बिल कम उठो सेमती करेंगे बार बार ऑफ ऑन कले कौन हम ना पुणी कंप्रेसर पुणी थे चलो पुणी ठंडा कर पुणी चलो ठंडा कर एमती बिल अधिका उठे थे चलेदेवे फ्रिज सब चलती लो रे आराम से चलेबे किसी प्रोब्लेम हम जदि बार बार अप डाउन करेंगे बिल अधिका आसो। यही इनफॉरमेशन थैंक यू जय जगन्नाथ।